नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर शादेश्वर श्रीवास्तव, फिजियोथेरेपिस्ट, ऑस्टियोपैथ। आज हम डिस्कस करेंगे एक पेशेंट के बारे में जिनका नाम है संदीप चौधरी और उनकी एज है 45 इयर्स, मेल हैं और वो अभी यूएस से कुछ दिन पहले अपने घर आए हुए थे। उनको वहाँ पर काफ़ी बैक पेन और नेक पेन की प्रॉब्लम थी। तो यूएस में उन्होंने डिस्कस किया अपने किसी फ्रेंड से, तो उन्होंने बताया कि वहाँ पर उन्होंने कायरोप्रैक्टिस ली थी, तो उनको जो है पेन में काफ़ी आराम मिला था। फिर ये भी वहाँ पर गए अपने ट्रीटमेंट के लिए, कायरोप्रैक्टिस ट्रीटमेंट के लिए, बट आउट ऑफ इंडिया, मतलब जहाँ पर ये रहते हैं वहाँ पर इन्होंने बताया कि कायरोप्रैक्टिस बहुत ही कॉस्टली ट्रीटमेंट है और वो जो है इनके इंश्योरेंस में कवर नहीं होता है। तो उन्होंने प्लान करा था कि जब भी इंडिया आएंगे तब जो है ये कायरोप्रैक्टिस कराएंगे। तो यहाँ पर ये हमारे हॉस्पिटल के पास में ही 1 किलोमीटर के रेडियस में रहते हैं, नियर बाई ही हैं। इन्होंने गूगल से सर्च किया कि नियर बेस्ट कैरोप्रैक्टर इन दिल्ली, तो उसमें इन्होंने हमारा टॉप पोजीशन में देखा और फिर हमारे पास में विजिट करा। विजिट करने के बाद में हमने इनका कुछ एग्जामिनेशन लिया है और फिर उसके बिहाफ पर ट्रीटमेंट कंटिन्यू किया है। तो आइए देखते हैं कि क्या एग्जामिनेशन किया है और कैसे ट्रीटमेंट किया है और उसका क्या रिजल्ट रहता है। इसके बाद में ये पेल्विक जो है ना, बेस ऑफ स्पाइन होता है और ये जो है स्पाइन के हेल्थ के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जिनका लॉन्ग सिटिंग वगैरह का जॉब होता है ना, उनके लिए ये सबसे ज़्यादा वर्किंग एरिया है। तो इसका मैकेनिक सबसे ज़्यादा एक्टिव रहता है और सबसे पहले यही इन्वॉल्व होता है। तो करेक्शन के लिए सबसे पहले कंसंट्रेशन हमारा पेल्विक स्पाइन ही रहता है। अभी हम पेल्विक का टाइटनेस चेक कर रहे हैं। राइट डाउन द लेफ्ट पेल्विक टाइटनेस है। पेन अभी लोअर लिम्ब मसल्स का एग्जामिनेशन कर रहे हैं क्योंकि बोन शिफ्टिंग में और अलाइनमेंट में मसल्स का सबसे ज्यादा रोल होता है। जब मसल्स टाइट होती है ना, जिस साइड की टाइट होती है उस साइड का मिस अलाइनमेंट हो जाता है, उसके अपोजिट साइड की मसल वीक हो जाती है। अगर राइट और लेफ्ट में कंपेयर करें तो मुझे जो है लेफ्ट साइड में टाइटनेस ज्यादा लग रही है। ये काफ की टाइटनेस है, पेनिंग है हल्का सा पेन है। ये और ये दोनों इक्वल है, बोथ और लेफ्ट में ज्यादा लग रहा है। वन और टू, वन और टू, वन में ज्यादा है या टू में ज्यादा है? टू में ज्यादा है। ओके, लेफ्ट काफ टाइटनेस है। सैक्रम एग्जामिन कर रहे हैं। सैक्रम पेल्विक के बीच का बोन होता है जिसके साथ में पेल्विक मूव करता है। ये भी टाइट है। सैक्रम 8 डायरेक्शन से हम मूव करता है और जिसमें से मोस्टली टाइट ही है। रिलैक्स करना है। इसमें राइट सैक्रम टाइटनेस है। कौन सा स्पाइन नेक का प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है और किस साइड में मिसअलाइंड है, ये पेनिंग है। इसके साथ साथ में ना राइटिंग करना है, राइट साइड। लेग लेंथ से एग्जामिन करेंगे इम्बैलेंस का। बॉडी को हमने रिलैक्स कर लिया है और इसके बाद में लेग लेंथ एग्जामिन करते हैं। लेग लेंथ हमारा राइट साइड का रिड्यूस है। इसको अब हम एग्जामिन करने के साथ साथ में
करेक्शन पर ले चलते हैं। सबसे पहला करेक्शन हम पेल्विक के ही रीजन से लेते हैं। अभी हमने पेल्विक आउट करा और इनका करेक्ट हो गया, तो एक बार पहले बेटर करते हैं, फिर उसके बाद में एग्जामिन करेंगे मेरी साइड फेस करके। ऑन एग्जामिनेशन संदीप जी में हमने देखा कि इनका जो है पेल्विक का एरिया मिसअलाइंड है, पेल्विक थोड़ा सा एंटरली टिल्ट हो गया है और शिफ्टेड थोड़ा सा अपवर्ड और आउटवर्ड हो गया है। पेल्विक का बोन हमारा थोड़ा सा ऊपर की तरफ और आउटवर्ड बाहर की तरफ चला गया है, जिसकी वजह से उनको सैक्रम के एरिया में पेन रहता है। और उनका सर्वाइकल स्पाइन भी थोड़ा सा इन्वॉल्व है। सर्वाइकल स्पाइन में हमारा इनिशियल जो C6 C7 वर्टिब्रा है, ये थोड़ा सा लोअर साइड में लेफ्ट साइड रोटेटेड है और अपर साइड में राइट साइड रोटेटेड था। C4 इनका राइट साइड रोटेटेड था, तो इसका हमने करेक्शन किया है और फिर इसके बाद में अदर ट्रीटमेंट करा है। और इनका हमने जो है एक तो लोकल करेक्शन के साथ साथ में जनरल करेक्शन मतलब फुल बॉडी अलाइनमेंट जिसको बोलते हैं वो करा है। अब मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ कि कायरोप्रैक्टिस टेक्निक है क्या और इस पे हम करते क्या है जो कि जो है चीजें ठीक हो जाती है। कायरोप्रैक्टिस एक शॉर्ट लीवर मैनिपुलेशन टेक्निक है। शॉर्ट लीवर मैनिपुलेशन टेक्निक की अगर कंडीशन हमारी डेवलप हुई है लंबर साइड में, तो हम लंबर साइड का करेक्शन करेंगे। अगर हमारा प्रॉब्लम क्रिएट हुई है सैक्रम साइड में, तो सैक्रम साइड का करेक्शन करेंगे। अगर हमारा कंडीशन डेवलप हुई है सर्वाइकल के एरिया पर, तो हम सर्वाइकल साइड का ऑन साइड मैनिपुलेशन करेंगे। इसका मतलब क्या है और किस तरह के फॉल्ट्स इसमें क्रिएट होते हैं? इसमें फॉल्ट्स क्रिएट होते हैं कि बॉडी जो है एक तरह से काम करने की मशीन है। ऑलरेडी मैं पहले भी आपको वीडियोस में एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि इसको हमने मशीन की तरह ही बना दिया है। और मशीन के ओवर यूज मतलब एक यूज होता है, जितना हमारी क्षमता है उसके हिसाब से हम काम करते हैं तो वो अच्छे से रन करती है। अगर हमारी क्षमता से हम ज्यादा काम करते हैं तो बॉडी में वियर एंड टियर होता है, जिसकी वजह से मसल्स और बोन का डिस्प्लेसमेंट हो जाता है। एग्जाम्पल के लिए कि लंबर वर्टिब्रा हमारा जो है सबसे ज्यादा लंबर और पेल्विक मोबिलिटी के लिए और फंक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल वर्टिब्रा है। इसमें जो है सबसे ज्यादा फॉल्ट्स क्रिएट होती हैं, सबसे ज्यादा पेल्विक में फॉल्ट्स क्रिएट होते हैं क्योंकि सबसे ज्यादा इन्वॉल्वमेंट इसी एरिया का रहता है, जब हम सिटिंग करते हैं तब पर भी और जब स्टैंडिंग करते हैं तब पर भी। ठीक है। पेल्विक को थोड़ा सा रिलीज करते हैं फिर से टाइट लेफ्ट साइड में, राइट साइड में ज्यादा है, उसको थोड़ा सा आउट करने के लिए हम इलियोसैक्रल लिगामेंट को थोड़ा रिलीज कर रहे हैं। डीप ब्रीथ, लंबी सांस भरना है, रिलैक्स करना है। अगेन डीप ब्रीथ, रिलैक्स, अगेन डीप ब्रीथ, रिलैक्स, बेटर। पेल्विक को रिलीज करने के लिए जो टेक्निक यूज कर रहे हैं उसको एमईटी बोलते हैं, मसल एनर्जी टेक्निक। इससे जो है लिगामेंट इजीली इलोंगेट हो जाता है और मसल्स और बोन फ्री हो जाती है इजीली। अगेन डीप ब्रीथ, रिलैक्स, रिलैक्स, रिलैक्स। और ब्रीथ के साथ में हम ना डीपर टू डीपर होते जाएंगे, जिससे जो है इसका स्ट्रेच आपको महसूस होगा। अगेन डीप ब्रीथ, रिलैक्स, रिलैक्स। अगेन साइड लाइन में रिलैक्स करना है। स्पाइन को इसमें ना बिल्कुल अलाइन होना चाहिए,
नेक की पोजीशन भी अभी हमने ये नेक साइड ऊपर कर दिया है, इससे स्पाइन थोड़ा सा अलाइन हो जाएगा और पेल्विक हमारा ओपन हो जाएगा। रिलैक्स करना है, रिलैक्स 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 रिलैक्स, रेस्ट। यहाँ पर प्लेस करना है। बॉडी टाइटनेस फिलहाल अच्छी खासी है, आपका रोल भी क्लियर नहीं होता है। पैरास्पेनल्स टाइट है। रिलैक्स। इसके करेक्शन के लिए स्पाइन को बिल्कुल स्ट्रेट रखना है और इसको रिलैक्स करना है, रिलैक्स करना है और हमें पेल्विक को आउट करना है। रिलैक्स। ड्रॉप टेबल करेक्शन कर रहे हैं, पेल्विक ज्यादा ही टाइट है तो इसको रिलीज करने के लिए अब हम ड्रॉप टेबल का यूज कर रहे हैं। रिलैक्स करना है, 1, रिलैक्स। उसको थोड़ा सा और टाइट, रिलैक्स करना है, रिलैक्स, 1, 2, रिलैक्स। अगेन ड्रॉप 3 टाइम्स, डाउन, रिलैक्स। अगेन ड्रॉप, रिलैक्स, रेस्ट करना है। ओके, फिर पूरे एग्जामिन करते हैं। ऑलमोस्ट बेटर है। समटाइम्स पेल्विक को करेक्ट करते हैं, सैक्रम अपने आप करेक्ट हो जाता है, बट अभी भी सैक्रम टाइट है तो सैक्रम को भी करेक्ट करते हैं, ड्रॉप टेबल से ही करेक्ट करते हैं। रिलैक्स, एंटीरियर करना है, रिलैक्स, रिलैक्स, कंफर्टेबली। ओके, कंफर्टेबल है, रिलैक्स करना है, रिलैक्स करना है। करा है, ऑलमोस्ट करेक्ट है। पेल्विक करेक्ट करने के साथ साथ में हमारा लेग लेंथ भी बेटर आ गया है। उसको ऑलमोस्ट लेग लेंथ इक्वल। कंफर्मेशन के लिए फिर से रिलैक्स करते हैं और पेशेंट को वॉक करने के लिए बोलते हैं। इसको तो बढ़ा सकता हूँ लेकिन मैंने हाँ दीजिए, ग्रिप करना है, यहाँ पर प्लेस करना है, रेस्ट करना है, थोड़ा सा आगे की तरफ आना है, कमर को आगे की तरफ करना है, कमर को आगे की तरफ, सिर्फ कमर को आगे की तरफ शिफ्ट करना है। लोअर लेग स्ट्रेट, लोअर लेग स्ट्रेट, क्रॉस करना है, क्रॉस करना है, होल्ड करना है। ओके, ये फर्स्ट काइरोप्रैक्टिस मैनिपुलेशन जो हम ले रहे हैं ये इसको बोलते हैं लंबर रोलिंग। रिलैक्स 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 रिलैक्स, क्रॉस। पोजीशन मुझे करने दो, आप कोई पोजीशन नहीं करो, ठीक है। रिलैक्स करना है, साइड लाइन में आना है, नेक्स्ट में बेंड करना है, क्रॉस करना है, हाथ देना है, स्पाइन को रोल करना है, ग्रिप करना है, यहाँ पर हाथ रखना है, रिलैक्स करना है, मैक्सिमम रोल, मैक्सिमम रोल, मैक्सिमम रोल, मैक्सिमम रोल, रिलैक्स। स्पाइन। अब इसके बाद में नेक का मैनिपुलेशन करना है। लंबर रोल, लंबर में मेरे को कुछ ऐसा पार्ट नहीं मिला था तो कुछ स्पेसिफिक ऐसा करेक्शन नहीं कर रहे हैं, जस्ट लंबर रोल कर रहे हैं, उससे अलाइन हो जाता है। अभी हम नेक को अलाइन कर रहे हैं, रिलैक्स, सीधा होकर के लेटना है, सीधा करेंगे, रिलैक्स करना है नेक को और रेस्टिंग छोड़ना है, मेरे हाथ पर बिल्कुल ड्रॉप कर देना है। ओके, रिलैक्स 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 रिलैक्स।
रिलैक्स करना है, अगेन रोल, सेम सेम, रिलैक्स रिलैक्स, ऊपर छत की तरफ देखना है, रिलैक्स, ये रिलैक्स है। डोर्सल स्पाइन को फिर से और एग्जामिन कर रहे हैं, वर्टिब्रल पोजीशंस, ऑलमोस्ट राइट साइड टाइटनेस थी तो राइट साइड का डेविएशन है और कंप्लीट ही है, मिड डोर्सल स्पाइन ज़्यादा है, मिड डोर्सल स्पाइन के पहले करेक्शन कर लेते हैं, रिलैक्स रिलैक्स, लोअर डोर्सल स्पाइन, रिलैक्स्ड रिलैक्स्ड रिलैक्स्ड, सीधा लेटना है, लंबर रोल कर लिया है, नेक को भी सेगमेंटल नेक में कुछ फाल्ट थी वो हमने करेक्ट करा है, डोर्सल में कुछ फाल्ट फाइंडिंग्स हुई थी उसको भी करेक्ट करा है। अब इसके बाद में स्पाइन ऑलमोस्ट हमने कंप्लीट कर ली है, अब पेरिफेरीज में जा रहे हैं। नहीं करा आपको, ये जब मूवमेंट कर रहे थे ना तो होल स्पाइन यहाँ तक का अच्छा खासा मूवमेंट हो रहा था, बट अभी हम सिर्फ लोअर स्पाइन मूव कर रहे हैं, तो हमारा जितना सेगमेंट मूव करना चाहिए ना, जो मोबिलिटी के लिए ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है, वही एरिया ज़्यादा मूव कर रहा है, ऊपर वाला एरिया बहुत कम हो गया है। और अगर जो है ये स्पाइन इमेजिन करना है लाइक बैम्बू हो गई है, तो हम अगर नीचे से हिलाना शुरू करेंगे तो ये ऊपर वाला एरिया भी इक्वली मूव करता है। अभी हमने रिलीज का मतलब ये अलाइन करने के बाद में और ओपन वर्टिब्रास ओपन करने के बाद में इसको मूवमेंट जब दे रहे हैं तो हमारा लोअर स्पाइन ही ऑलमोस्ट मूव कर रहा है, जो कि मोबिलिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है, और अलाइनमेंट गुड हुआ है हमारा। ठीक है, रिलैक्स करें। जो फुल बॉडी अलाइनमेंट हम करते हैं उसमें स्पाइन के साथ साथ में हम पेरिफेरल जॉइंट्स को भी कवर अप करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि स्पाइन एक सिंगल यूनिट इस स्ट्रक्चर में नजर आ रहा है, इसमें जैसा कि हेड टू लेकर के पेल्विक तक एक सिंगल स्ट्रक्चर है, वैसे ही जब हम स्टैंडिंग करते हैं तो लेग्स पर सारा वजन जाता है, और इसकी वजह से मतलब मान लीजिए कि नी में हमारा फॉल्ट हो रहा है, पेन लंबे टाइम से आ रहा है, तो हम टेढ़े मेढ़े होकर के चलने लगते हैं। उसका कंपनसेशन कहाँ पर होता है? बैक पर। बैक के एक एरिया में पेन आना शुरू होता है तो उसका कंपनसेशन हमारे शोल्डर पर जाने लगता है, शोल्डर पर पेन आना शुरू होता है तो उसका कंपनसेशन हमारा नेक पर जाने लगता है। तो हमारा काम क्या है, मतलब फुल बॉडी अलाइनमेंट बेटर ट्रीटमेंट प्रोसेस है मेरे नजर में, कि हम जो है धीरे धीरे करके मतलब हम पेरिफेरल मतलब एंकल जॉइंट्स को का जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है, वियर एंड टियर हुआ है, उसको करेक्ट करेंगे, नी जॉइंट के वियर एंड टियर और डिस्प्लेसमेंट्स को कवर अप करेंगे। जो है हिप जॉइंट का नेचुरल स्ट्रक्चर और अलाइनमेंट है उसको हम अपना करेक्ट करेंगे। तो धीरे धीरे करके जब ये सारे करेक्शन मिक्सअप हो जाएंगे और सारी बॉडी अलाइंड हो जाएगी जो कि हमारा नेचुरली फॉर्म्ड है, तो हमारा पेन और ईज, जो मसल में टेंशन क्रिएट होती है, जो बोन्स में पेन क्रिएट होते हैं, ये सब चीजें काफी हद तक रिड्यूस कर जाती हैं, और हमारा वर्किंग स्ट्रक्चर, हमारा स्लीपिंग स्टाइल काफी हद तक बेटर हो जाता है, और हम जो है इजिली काम वगैरह अपना कर पाते हैं। पेनफुल क्या? डर लग रहा है, रिलैक्स रिलैक्स, ऐसा है कि चला के मार रहा है आपको, चुपचाप देख रहे, रिलैक्स्ड रिलैक्स रिलैक्स। ओके, पेनफुल है क्या? थोड़ा सा वहाँ पे ये एरिया नीचे नीचे फिंगर के पास,
ओके, रिलैक्स करना है। उसके बाद में मैलिनस है, मैलिनस को करेक्ट करते हैं। अगेन रिलैक्स, 1 2 ट्रैक्शन टू रिट्रैक्शन करते हैं ऐसे, तो जॉइंट नी जॉइंट का ओपनिंग हो जाता है। रिलैक्स करने, रिलैक्स करना है। जॉइंट ओपनिंग फॉर नी जॉइंट, रिलैक्स। रिलैक्स करना है। पटेला की पोजीशन बेटर है। तो जैसा कि आपने देखा, अभी हमने कैराप्रैक्टिस मैनिपुलेशन टेक्निक्स यूज करी संदीप चौधरी जी को पेन में बेटरमेंट के लिए और उनकी लाइफ को बेटर करने के लिए। तो अभी इसके बाद में मैनिपुलेशन के बाद में वॉक करा करके हमने देखा है, तो उनका जो पेल्विक का एरिया है वो भी बेटर मूव कर रहा है। नी में थोड़ा ईज महसूस कर रहे थे, तो वॉकिंग में उनको कंफर्टेबल फील हो रहा है, और वो उनका कहना यह है कि काफी खुला खुला से महसूस कर रहा है। खुला खुलासा का मतलब यही है कि जॉइंट जब हमारे ओपन हो जाते हैं तो हमारा जॉइंट स्ट्रक्चर इजीली मूव करता है और हम जो है बेटर फील करते हैं। तो आप को अगर लगता है कि यहाँ पर हमारे यहाँ फिजियो एडवाइजर इंडिया गुलाईबाग एनकेएस हॉस्पिटल में कायरोप्रैक्टिस फिजियोथेरेपी और ऑस्टियोपैथी की सर्विसेज है, और आपको आकर के लेना चाहिए। अगर हम एग्जांपल लें कि एक प्रोफेशनल है जो आईटी प्रोफेशनल है जिनका 8 आवर्स सिटिंग जॉब है, या फिर एक एग्जांपल लेते हैं जो टीचर हैं जिनका 4 आवर्स 5 आवर्स कंटिन्यूअस स्टैंडिंग है, और फिर उसके बाद नेक्स्ट क्लास में जाना है, फिर से दूसरी क्लास लेनी है, फिर लॉन्ग स्टैंडिंग है। या फिर एक एग्जांपल लेते हैं जिनका जो है मैकेनिकल जॉब है, मशीन के साथ में सिर्फ खड़े रहना है और अपना काम को परफॉर्म करना है। या फिर एक होम लेडी की बात कर लेते हैं जो है घर पर रहती हैं और अपना हाउस होल्डिंग एक्टिविटीज करती हैं। तो ये जो है इन सब कामों में जब हम एंगेज रहते हैं तो एक्चुअली जो है हम मसल का ओवर यूज कर रहे होते हैं, यूज से ऊपर में ओवर यूज कर रहे होते हैं, हम अपनी क्षमता से ऊपर का काम कर रहे होते हैं। मतलब हमारा जो है नॉर्मली बैठने का टाइम है 45 मिनट्स 50 मिनट्स, और हमें जो है काम मिला हुआ है कि इसको जो है खत्म ही करना है, तो हम नेक्स्ट स्टैंडिंग अपनी करेंगे 2 घंटे के बाद में। क्यों? क्योंकि जो है काम इंपॉर्टेंट है। बैक पेन हो रहा है या थोड़ा अनइजीनेस महसूस हो रही है तो हम बीच में खड़े होकर के वॉक नहीं करते, हम किसी तरह की कोई स्ट्रेचिंग्स नहीं करते, ना उसके लिए कोई स्पेशल न्यूट्रिशन ले रहे हैं, ना हमारे आसपास का वर्क एटमॉस्फेयर मतलब जो अर्गोनॉमिक्स है वो हमारे काम के अकॉर्डिंग में है। तो इसका जो परिणाम होता है वो हमारे बॉडी मैकेनिक्स पे पड़ता है। बॉडी मैकेनिक्स से मतलब सिटिंग की जिनकी जॉब है उनको जो है कमर में दर्द होना, पेल्विक में पेन होना, नेक में पेन होना, ये कॉमन है। जिनका जो है लॉन्ग स्टैंडिंग की जॉब है या जिनको जो है वॉक वगैरह ज्यादा करनी है या जिनको सीढ़ियाँ चढ़ना उतरना ज्यादा करना है, उनको जो है घुटनों में दर्द होना, एंकल में पेन होना, हिप्स में पेन होना, ये कॉमन सा सिम्टम्स है। और ये सब क्यों होता है? क्योंकि जो है वही हम जो है अपने मैकेनिज्म को यूज के ऊपर में ओवर यूज में ले जाते हैं, अपनी क्षमता से बहुत ज्यादा काम कर रहे होते हैं। और जब क्षमता से ऊपर में काम कर रहे होते हैं तो उसी के हिसाब से हमें न्यूट्रिशन भी चाहिए और उसी के हिसाब से हमें ट्रीटमेंट भी चाहिए। और ट्रीटमेंट के दो ही तरीके, या तो पेन किलर लेकर के पेन को कंट्रोल करें, और अदरवाइज जो है हम अपने मैकेनिक्स को बेटर करें, बॉडी मैकेनिक्स को बेटर करें, और अपनी जो टेंशन या ईज लोकल एरिया जैसे घुटनों में दर्द, कमर में दर्द हो रहा है, वहाँ की मसल्स को रिलैक्स कर लें और उसके अलाइनमेंट को बेटर कर लें, ठीक कर लें। तो ये जो है हम खुद नहीं कर सकते, हम खुद मैनिपुलेट खुद को नहीं कर सकते, तो उसके लिए हमें जो है किसी मैनिपुलेटर या एक्सरसाइज करने के लिए फिजियो के पास में या कैरोप्रैक्टर के पास में जाना पड़ेगा ट्रीटमेंट के लिए। तो वहां पर जब हम जाते हैं तो वो जो है एक थॉर एग्जामिनेशन, ग्रॉस एग्जामिनेशन करते हैं कि क्या क्या एरिया हमारा डिस्प्लेस है, क्या क्या एरिया अफेक्टेड है। वो विदाउट मेडिसिन, विदाउट एनी सर्जरी, इस टाइप का हमें कुछ मैनिपुलेशंस करते हैं कि वो जो जॉइंट है वो अपने पुराने नेचुरल स्ट्रक्चर में आ जाता है। जब नेचुरल स्ट्रक्चर में आ जाता है तो मसल्स की टेंशन वगैरह रिड्यूस हो जाती है।
और जॉइंट जो है हेल्दी और फाइन फील करता है, पेन वगैरह कम हो जाता है। ये नेचुरली क्योर का तरीका है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट आपको एक ट्रेंड मैनिपुलेटर या कैरोप्रैक्टर या फिजियोथेरेपिस्ट के पास में जाना चाहिए जिनको इनकी जानकारी हो। अननेसेसरी जगहों पर जाकर के जिनको जानकारी नहीं है, समटाइम्स क्या होता है कि कुछ लोग यूट्यूब वगैरह पर देख करके या कुछ लोग जो है पेरेंटल सीख करके इस टाइप का काम करते हैं। तो मैं तो एडवाइस करता हूँ कि आप खुद से पहले सेटिस्फाई हो कि वो बंदा आपको ट्रीटमेंट के लिए परफेक्ट है या नहीं है। आप खुद को किसी को ट्रीटमेंट के लिए देने जा रहे हो, उसका इफेक्ट अच्छा भी हो सकता है और बुरा भी हो सकता है। अगर एक क्वालिफाइड पर्सन है जिसको कि आपकी एनाटॉमी की जानकारी है, फिजियोलॉजी की जानकारी है, स्ट्रक्चर की जानकारी है, तो वो आपको अच्छे से ट्रीटमेंट दे पाएगा। जिसे जानकारी नहीं है वो आपको वर्स्ट भी कर सकता है। तो ये आपको डिसाइड करना है कि प्रॉपरली किसके पास में जाना है ट्रीटमेंट के लिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन कि कितने इंटरवल पर हमें कायरोप्रैक्टिस सेशन लेना चाहिए। तो कायरोप्रैक्टिस सेशन हमें कितने इंटरवल पर लेना चाहिए, इसको इस तरह से समझा जा सकता है कि हम कायरोप्रैक्टिस मैनिपुलेशन या जो है बॉडी अलाइनमेंट हम इस वजह से ले रहे हैं कि हमारे बॉडी का मैकेनिक्स बेटर रहे, बोन्स और जॉइंट्स और मसल्स हमारे नेचुरली अलाइंड रहे, जिससे कि उसकी टेंशन कम रहे और पेन कम हो। तो इसको सिंपली इस तरह से समझे कि जैसे गाड़ी को सर्विसिंग के लिए मैकेनिक्स के पास में ले जाते हैं। क्यों ले जाते हैं? कुछ टाइम के बाद में 1000 किलोमीटर चल गई, हम मैकेनिक्स के पास में जाते हैं सर्विसिंग के लिए। वो क्या करता है, उसका इंजन ऑयल चेंज करता है, उसका जो छोटे मोटे टूटे फूटे हिस्से होते हैं उसको ठीक करता है और हमारी गाड़ी फिर से ठीक ठाक चलने लगती है। तो वैसे ही इंटरवल पर हमें भी कुछ टाइम, मतलब मान लीजिए कि 3 महीना हमने काम किया और 3 महीने के बाद में हमें थोड़ा अनइजीनेस महसूस हो रहा है कि अब कुछ हल्का फुल्का पेन वगैरह लग रहा है, तो हमें जाना चाहिए अपने फिजियो के पास में या मैनिपुलेटर या कैरोप्रैक्टर के पास में। उनसे बात करनी चाहिए, वो एग्जामिन करेंगे। अगर उन्हें लगता है कि ट्रीटमेंट करना चाहिए तो वो आपको जो है ट्रीटमेंट देंगे थोड़ा सा, और वो जो टेंशन और ईज क्रिएट हो रही है वो टाइम रहते बेटर हो जाएगी। तो इन फ्यूचर मतलब काम करना इजी रहेगा। तो अराउंड 3 to 6 मंथ्स के इंटरवल पर एक बार जस्ट एक रिव्यू मीटिंग के लिए आपको जाना चाहिए अपने कायरोप्रैक्टिस फिजियोथेरेपिस्ट या मैनिपुलेटर के पास में, और वो आपको एग्जामिन करके आपको अगर जरूरत है ट्रीटमेंट की तो दे दे। मोस्ट कॉमन क्वेश्चन जो पेशेंट्स मुझसे पूछते हैं कि क्या जो है बॉडी अलाइनमेंट बार बार कराना चाहिए, तो मेरा एक सिंपल से रिप्लाई है, यस बिल्कुल करवाना चाहिए। क्यों नहीं करवाना चाहिए?